में पुलिस 24 घंटे रोड के ऊपर ही है ना। कोरोना है तो पुलिस है, कोई डिजास्टर है मुल्क के अंदर तो पुलिस है, बारिश है तो पुलिस है। हम तो आवाम की खिदमत के लिए हैं भाई। ऐसा नहीं है कि आप गटर में हाथ डालने बुरा नहीं, आवाम की खिदमत के लिए कुछ भी करना पड़ेगा।